दोस्तों वीडियो में आप देख पा रहे हो ग्लैमर i3s मॉडल है। इसका इंजन का काम करना है, ऑफ इंजन का। ये वाइट स्मोक कर रहा था। देखिए, ये देखिए साइलेंसर में मैंने उंगली डाला है, कितना कचरा भरा पड़ा है इसका अंदर में। चलिए आगे देखते रहिए वीडियो में। ये देखिए 20,440 किलोमीटर चला गया। बहुत दिन से ये स्मोक कर रहा था। चलिए खोलना स्टार्ट करते हैं। ये निकल गया हमारा सीट, टूल्स वगैरह सभी आ गया। ये देखिए ट्रे जो रखा है हमने, एक में गाड़ी का जो नट बोल्ट सभी खोलेंगे उसमें रखेंगे, और एक में हमारा टूल्स रहेगा। ये फ्यूल टैंक निकाल रहे हैं। दो लोग लग गए काम करने के लिए। ये देखिए इसमें कितना ऑयल लीकेज हो रहा है। ये देखिए पूरा नीट एंड क्लीन से सफाई करेंगे, उसके बाद इसको अच्छे से फिटिंग करेंगे। चलिए फटाफट खोलते हैं, इसको दिखाते हैं उसके बाद। बोला निकल गया हमारा हेड। अभी ब्लॉक किट निकला जा रहा है। चलिए दिखाते हैं क्या क्या उसका अंदर हम चेंज करेंगे, कितना खर्चा आएगा, कौन सा कंपनी का लगाएंगे, सब डिटेल में आप लोगों को बताएंगे। ये जब आप पिस्टन का पिन उसका गजन पिन के लिए लॉक निकालो तो उसमें कपड़ा डालना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि लॉक अंदर कभी कभी घुस जाता है तो वो बहुत दिक्कत होता है निकालने में। इसलिए देखिए कपड़ा डाल के निकाला जा रहा है। चलिए निकालते हैं पिस्टन लॉक को, पिस्टन में दिखाते हैं आपको, इसका डिटेल में समझाएंगे। ये देखिए हमारा ब्लॉक किट ये रहा। ये देखिए अंदर में सीज मरा हुआ था, गाड़ी रनिंग में सीज हुआ था। ये पिस्टन का हालत देखिए भाई साहब, इतना कचरा भरा पड़ा। ये देखिए पिस्टन का हालत कैसा है, ये देख पा रहे हो आप, कितना दागी पड़ा हुआ है। मतलब रनिंग में ये बहुत ज़्यादा सीज मरा हुआ था, ज़बरदस्ती चला रहे थे इतना दिन से कस्टमर ने। ये देखिए ये पिस्टन स्टैंडर्ड साइज है, यहाँ पे लिखा हुआ रहता है स्टैंडर्ड। उसके बाद 0.25 mm, 0.20। ये देखिए हेड का हालत, इसमें हम हेड का वाल्व चेंज करेंगे। ये दो वाल्व है, इसको हम चेंज करेंगे, पिस्टन चेंज करेंगे, कैस्केट, वाल्व का वाइट सील, टाइमिंग चेंज सब चेंज करेंगे। उसका ओरिजिनल सामान लगाएंगे, हीरो का दिखाएंगे। ये कितना कचरा निकल रहा है। इनका अंदर में कचरा रहेगा तो कैसे होगा। टाइम टू टाइम ऑयल चेंज कराना ज़रूरी होता है। ये टाइमिंग चेंज, इसको हम चेंज करेंगे। ये और टाइमिंग पैड कहते हैं, टाइमिंग गाइड भी बोलते हैं इसको, ये भी चेंज करेंगे। केयरिंग का स्थिति उतना ख़राब भी नहीं है, उतना अच्छा भी नहीं है, लेकिन ये चलेगा। साइड पे आ रहा है। चलिए अब 10 साइड खोलते हैं, उसके बाद क्या चेंज करेंगे
डिस्क और क्या क्या। सबसे पहले ये फुट टेस्ट का 2 बोल्ट रहता है 70 नंबर का, इसको निकालना होता है। इसको निकाल रहे फटाफट। खोलते हैं क्लच साइड, उसके बाद मिलते हैं। चलिए खोला जा रहा है। बहुत टाइट रहता है ये। चलिए फटाफट करते हैं। निकाल रहा है क्लच चेम्बर। इसको दबाना होता है जब चेम्बर अटक जाता है इसमें लग के। ये देखिए इंजन का अंदर का स्थिति। ये स्प्लेंडर का जेपीडी पिनियन कहते हैं इसको। अगर आप पीछे उधर पिनियन में लगा देंगे तो इसको खोलने के लिए बहुत अच्छा हो जाता है। ये देखिए आराम से खोल जा रहा है। खोलते हैं फटाफट, दिखाते हैं उसके बाद में क्या क्या चेंज करने वाले हैं हम लोग। ये जो क्लच का वेटिंग प्लेट का 3 बोल्ट रहता है 10 नंबर का, इसको एक बार में नहीं खोलना है, थोड़ा थोड़ा करके खोलना है, नहीं तो ये टूट जाता है। बहुत ध्यान से। ये लग गया क्लच का पुलर हमारा, और खोल रहे हैं क्लच का बोल्ट, सॉरी नट। इसमें कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा हो जाता है यार, नट का बोल्ट को नट में बोल देता हूँ बहुत। ये खोल गया हमारा। अब निकालेंगे इसका आप सेंटर डिस्क और दिखाएंगे आप लोगों को क्या क्या ख़राब है उसमें। चलिए वाशर वगैरह निकाल देते हैं। ध्यान से वाशर कहीं गिर ना जाए, गुम हो ना जाए, इसलिए हम लोग ये ट्रे में रखते हैं सब सामान खोलने के बाद। भाई क्वालिटी मेंटेन करते हैं ताकि आपकी गाड़ी बढ़िया चले, सही सलामत चले, ज़्यादा दिन तक चले, इसीलिए हर एक सामान को ध्यान से लगाते हैं। ये देखिए इसका क्लच डिस्क, प्रेशर प्लेट, ये इसका क्लच डिस्क अभी दिखाएंगे आपको। इसका स्थिति बहुत ख़राब है, देखिए ओरिजिनल सामान है ये, फर्स्ट टाइम खुला है गाड़ी। बहुत जब आप एक गाड़ी का इंजन बना रहे होते हो तो बहुत सारा सामान ऐसा भी है, ध्यान देना ज़रूरी होता है। छोटे से छोटे चीज़ बारीकी से ध्यान देना। और अगर इस वीडियो में आपको अगर कुछ अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिएगा इसके साथ। ये देखिए डिस्क का स्थिति बहुत ख़राब है। हम इसको ओरिजिनल डालेंगे 700 कितना रुपये में, ये दिखाएंगे लगाने का टाइम। इसको स्किन फिल्टर कहते हैं। और ये प्रेशर प्लेट भी अच्छा है, चलेगा हर सामान। ये देखिए क्लच हाउसिंग कितना कचरा भरा पड़ा है इसका अंदर। इसका हम पूरा नीट एंड क्लीन करेंगे, सफाई करेंगे बढ़िया से। करने का बाद फिटिंग करेंगे, तो मक्खन की तरह चलेगी गाड़ी। ये देखिए इसको डीजल से पूरा क्लीन करेंगे हम लोग। ये देखिए क्लच हब बढ़िया है,
चलिए मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट इसका दूसरा पार्ट आने वाला है, इसमें फिटिंग करेंगे, किस तरह से फिटिंग करते हैं, कौन सा कंपनी का सामान लगा रहे हैं, कितना लगता है, दिखाएंगे आप लोगों को। बने रहिए।